वो अफराद जिनको पोलन एलर्जी है उनके लिए पैगाम है कि बाहर का मौसम शुरू हो रहा है और उसमें अपनी एंटी एलर्जिक अगर नहीं ले रहे तो शुरू करें, और अगर ले रहे हैं तो उनको कंटिन्यू रखें। बहुत से अफराद रब्ता करते हैं जिनको जिल्द के ऊपर रैशेज़ वगैरह या दाग धब्बे पड़ते हैं। तो होता यह है कि जब कपड़ों को बाहर ओपन एयर में ड्राई किया जाता है तो पोलन गीले कपड़ों के ऊपर लग जाते हैं, और जैसे ही एक इंसान वो पोलन वाले कपड़े पहनता है तो उसको एलर्जिक रिएक्शन स्टार्ट हो जाता है। तो कोशिश करें कि एक तो ओपन एयर में कपड़े ड्राई ना करें, ख़ास तौर पे बाहर के मौसम में। और अगर ये रैशेज़ हों तो जिस्म को पूरा प्रॉपर अच्छी तरह से धो लें पानी के साथ, और अगर फिर भी ना हो तो डॉक्टर से रब्ता करें।